इंजन से आवाज़ आ रही है किटकिट किटकिट की, ये तो वोल्टेज हो जाएगी। माइनर सी आ रही है अभी गाड़ी खड़ी है ना 20 मिनट से, इसलिए इंजन की आ रही है भैया आवाज़ किटकिट की। ऐसा नहीं आएगी, थोड़ा देर चलाने के बाद आएगी। डबल स्टैंड में खड़ी करो आप। ये देखिए लास्ट में एक साउंड आ रहा है वाइब्रेशन के साथ। अरे हमारी दूसरी गाड़ी भैया उसमें नहीं आती, अभी नई गाड़ी है, 1 महीना भी नहीं हुआ ऐसे। किटकिट की लास्ट में साउंड आ रहा है, वाइब्रेशन आ रहा है, रिफाइन इंजन स्टार्ट होता है एकदम, बिल्कुल भी नॉइस नहीं आता है। कल 50 किलोमीटर में इतनी तेज आवाज़। शाम को लेना देख लेंगे। किटकिट की आवाज़ आ रही है बहुत तेज। देखा, अब बोला उनने टेपिड आवाज़ कर रहा है। हाँ दिखा रहे हैं कुछ नहीं है, सही है। हाँ वही तो भाई। सो हेलो एवरीवन, आई एम रूथ एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइज़ आज का ब्लॉग गाइज़ काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, बिकॉज यार ये बेबू नहीं है और गाइज़ आज मैं स्पीडो को लेके नहीं आया हूँ। गाइज़ ये है मेरे फ्रेंड की गाड़ी, जो कि गाइज़ अभी उसने रिसेंटली परचेस करी थी। इसको 1 या 1.5 महीने हुए हैं गाड़ी को, और गाइज़ गाड़ी अभी से दिक्कत देने लगी। गाइज़ इसमें दिक्कत ये आ रही है कि एक इंजन नॉइस आ रहा है इसमें, एक किटकिट किटकिट का, जिसे गाइज़ अपन बाइक में बोलते हैं। कभी किन किन की आवाज़ करती है, तो टैपिड वगैरह उसके लूज़ हो गए हैं, टाइट कराना पड़ेगा। गाइज़ मुझे उस टाइप की इसमें कुछ प्रॉब्लम नज़र आ रही है। गाइज़ जो नॉइस आ रहा है ना इसमें बेकार आ रहा है, और गाड़ी ज़्यादा चलने के बाद तो और आवाज़ है ना गाइज़ वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो गाइज़ अब भी मेरा फ्रेंड था घर पे, तो गाइज़ उसकी गाड़ी लेके गाइज़ मैं जाने वाला हूँ सर्विस सेंटर। तो गाइज़ मैं हूँ और मेरे साथ है दिव्यांश भाई, तो हम लोग जाने वाले हैं। जो भी होगा इसका इशू सॉल्व कराने का पूरा ट्राई करेंगे, बिकॉज यार एक्सेस 125 को चूज़ करने का एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये था रिफाइननेस इंजन, उसके साथ साथ पिकअप। तो गाइज़ जब अपन को रिफाइन इंजन ही नहीं मिल रहा है, इतना ज़्यादा नॉइस क्रिएट हो रहा है, तो गाइज़ इसकी जगह फिर अपन एंटॉर्क में भी जा सकते थे और जुपिटर 125 में भी जा सकते थे, बिकॉज यार 1,25,000 की ऑन रोड ये गाड़ी हम लोगों को पड़ी है। गाइज़ फुल TFT मीटर है इसमें, बेस मॉडल नहीं है, ये फुल टॉप मॉडल है जिसे आप लोग देख सकते हो। बाकी गाइज़ अब मैं आप लोगों को स्टार्ट करके बताने वाला हूँ कहाँ से आवाज़ आ रही है। तो गाइज़ अब भी जो नया फीचर आया है उसके अकॉर्डिंग गाइज़ साइड स्टैंड में गाड़ी स्टार्ट होती नहीं है, तो स्टैंड हटानी पड़ेगा मुझे। और गाइज़ दूसरी बात, फ्यूल अप कराना पड़ेगा इसमें, बिकॉज यार सर्विस सेंटर वाले तो कुछ भी कह के घुमा देंगे कि इसमें फ्यूल नहीं था तो आपने मोटर वीक कर दी इसलिए आवाज़ आ रही है। तो गाइज़ अभी से अपन पेट्रोल इसमें प्रॉपर तरीके से करवाने वाले हैं। 200-300 का गाइज़ और पेट्रोल में इसमें डलवाऊंगा, 1.5 लीटर इसमें से पहले से। पकड़ना दिव्यांश भाई 1 सेकेंड। अब देखो तेज़ आ रही ना, अब तेज़ हो गई। ये देखो गाइज़ एक किटकिट की किन किन की आवाज़ आ रही है। तो गाइज़ यही इशू अपन सॉल्व कराने के लिए जाने वाले हैं। प्यार मोहब्बत से मानते तो ठीक है, यानी प्यार मोहब्बत से नहीं मानते तो गाइज़ और भी हमारे पास चांसेस है बहुत सारे। हम डायरेक्ट गाइज़ सुजुकी वाले को मेल करेंगे और हम तो डायरेक्ट बोलेंगे कि ये आप रिटर्न कर लो, हमें नहीं चाहिए। 5 minutes later. तो गाइज़ अभी मैं आ चुका हूँ पेट्रोल पंप के पास, फ्यूल अप करवा लेते हैं जल्दी से गाड़ी में। 225। अच्छा उसकी गाड़ी ये गलती भैया, देख लो ये गलती भैया। तो गाइस अभी पेट्रोल डलवा लिया अपन ने, गाड़ी बढ़ाते हैं आगे। तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं सर्विस सेंटर के पास। इंजन से आवाज़ आ रही है किटकिट किटकिट की, और जैसे गाड़ी ज़्यादा चलती है ना तो आवाज़ उड़ती जो जाती है। ये आ रही किटकिट किटकिट की। अब उतरिए ना, आप पीछे आइए, उतरिए इधर पीछे से आएगी, और जितना ज़्यादा गाड़ी चलती है उतनी तेज़ आती है, की आवाज़ बढ़ती जाएगी। यहाँ ये वाइब्रेशन आ रहा है किटकिट किटकिट का, ये ऐसी हो रही जो और अभी चलेगी ना गाड़ी और तेज होगी।
चलेगी तो और तेज हो जाएगी। माइनर सी आ रही है अभी तो। अभी गाड़ी खड़ी है ना 20 मिनट से, इसलिए इंजन की आ रही भैया आवाज़ किटकिट की। ऐसा नहीं आएगी, थोड़ा देर चलाने के बाद आएगी। डबल स्टैंड में खड़ी करो आप। ये देखिए लास्ट में एक साउंड आ रहा है वाइब्रेशन के साथ। अरे हमारी दूसरी गाड़ी भैया उसमें नहीं आती, अभी नई गाड़ी है, 1 महीना भी नहीं हुआ ऐसे। किटकिट की लास्ट में साउंड आ रहा है, वाइब्रेशन आ रहा है, रिफाइन इंजन स्टार्ट होता है एकदम, बिल्कुल भी नॉइस नहीं आता है। कल 50 किलोमीटर में इतनी तेज आवाज़। शाम को लेना देख लेंगे। किटकिट की आवाज़ आ रही है बहुत तेज। देखा, अब बोला उनने टेपिड आवाज़ कर रहा है। हाँ दिखा रहे हैं कुछ नहीं है, सही है। हाँ वही तो भाई, गाड़ी सुना है कितना टाइम लगेगा फिर भी। अब सही बोला ना भाई, टेपिड आवाज़ कर रहा है। नहीं नहीं नहीं, कहाँ आ रही है इसमें? इसमें नहीं आ रही। हाँ नहीं आ रही भैया, ये आवाज़ है ही नहीं। इसकी रिफाइन आवाज़ वो तो अंदर आ रही है, हमारी गाड़ी की बाहर आ रही है, इतनी तेज़ आ रही है। हमारी गाड़ी की बहुत तेज़ आ रही है आवाज़। 10-15 किलोमीटर के बाद बहुत तेज़ हो जाती है आवाज़। छोड़ जाओ उसको, फिर भाई 1-2 घंटे लगेंगे, कर देंगे सब। ठीक है ना, वेट कर रहे हैं हम लोग। अप्रोक्स फिर भी कितना टाइम लगेगा भाई? स्कूटर ये तो एरोप्लेन जैसे स्टार्ट हो रही है वैसे। कब? 1-1.5 घंटा लगेगा। 1-1.5 घंटा लगेगा। तो हम कितने बजे आ जाएं? आप टाइम बता दो हमें, उतने टाइम हम आ जाएंगे। सुबह आ जाओ जल्दी। सुबह आ नहीं पाएंगे, हम बहुत दूर से आएंगे क्योंकि ये क्या है जो आगे लगा? कैमरा है, किस बात का? ऐसे ही रिकॉर्ड करने के लिए ब्लॉग करते हैं। ब्लॉगर यूट्यूबर। मेरी भी फोटो खींच लो। अरे चल तो रैक कैमरा चालू है। सबकी बन रही है, आपकी क्या? कैमरा चालू है। हमारी भी बना दो आप। अपना भोपाल में 2nd नंबर पे चैनल है पूरे भोपाल में, क्लासी मोटोवर्ल्ड नाम से। यूट्यूब या गाड़ी से रिलेटेड वीडियो डालते हैं, इसलिए इस गाड़ी के बारे में ज़्यादा जानते हैं। मेरे पास रखी हुई है, बिल्कुल नॉइस नहीं आता, इसमें बहुत नॉइस आ रही है। अब भी ली है मैंने रिसेंटली। ठीक है, तो अब मैं आ जाता हूँ 4 बजे तक आ जाऊँ। सर आ गए सर, ठीक है। ये देखो, ये आ रहा है, बहुत तेज आ रहा है आवाज़। इसका स्लिप खोल के साफ कर दो। कैमरा है की ये भी बनती है। ब्लॉग गर्मी कितनी हो रही है यार। कुछ नहीं है। हाँ ये अभी हम साफ कर देंगे, कितनी गंदगी जाएगी उसमें, क्लिप में उसमें आवाज़ आएगी। सर एक्चुअली बताऊं, मतलब वैसे सिटी राइड में कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम लोग एक्चुअली 40-50 किलोमीटर गए थे सीहोर, गाड़ी इतना तेज़ नॉइज़ कर रही थी स्टार्ट होने पे, मतलब पीछे से किट किट बहुत तेज़ आवाज़ कर रही थी। दो एक्सेस से गए थे। 2 एक्सेस से गए थे, मतलब मेरे पास 2 गाड़ी हैं ऐसी सेम, एक पुरानी हो चुकी है और एक ही अभी ली है। A few moments later. हो गया लगभग अपनी गाड़ी का काम, जो काम होना था। क्लच सर्विस वगैरह सब कुछ हो गई है। जो कार्बन वगैरह आता है उसके कारण भी कभी कभी गाड़ी जो पावर रहती है वो मिसमैच करती है। बाकी टैपिड वगैरह जो ढीले थे, लूज़ आते हैं। अब भी गाइस जो मैन्युफैक्चर डिफेक्ट आ रहा है एक्सेस 125 में, अब सही है ना, कोई दिक्कत नहीं है ना, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। भाई ने कह दिया तो कह दिया। तो बाकी यहाँ से टैपिड वगैरह सब टाइट हुए हैं। स्पीड लेना तो थोड़े लेना, कम ना करना पड़ेगा। अच्छा हाँ, लाइक हाँ, ठीक समझ। नहीं आता सही आता। 2 मतलब डाउन करके अप करना पड़ेगा, वहाँ पे अप डाउन पड़ेगा ज़्यादा, तो 19-20 का ही आएगा पर। कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ेगा।
कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ओरिजिनल है। तो सेटिंग वगैरह सब मिला दी है, पैक होने का इंतज़ार कर रहे हैं गाड़ी के। और टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया है, टाइम 2:40 हो गया है। बहुत कोऑपरेटिव स्टाफ है गाइस, बिल्कुल कोई भी बिना प्रॉब्लम के काम हुआ है यहाँ पे हम लोगों का पूरा बहुत कोऑपरेट करते हैं, पूरा स्टाफ अच्छा है। और बता दूंगा अभी बाहर से कि कौन सा सर्विस सेंटर ये है, तो यहाँ पे ही आओ आप सर्विस कराने के लिए। बाकी अब सेट हो रहा है। तो गाइस कंप्लीट हो गई, अब जा रहे हैं ऊपर की तरफ हम लोग। अब आता हूँ गाड़ी को चेक करके क्या कैसी चल रही है। तो गाइस अब इसका जो साउंड है ना अपनी बेबो जैसा हो गया गाइस, बहुत हैवी साउंड कर रही है। पतला जो साउंड था ना पूरा का पूरा ख़त्म हो गया है, बहुत प्यारा साउंड कर रही गाड़ी। जो इशू था वो भी सॉल्व हो चुका है, पूरा ख़त्म हो गया साउंड। अभी गाइस आ ही रहा है, एक्सेस 125 में थोड़ी दिक्कत आ ही रही है। तो गाइस लेके चलते हैं गाड़ी अब। सही है भाई, ऐसे ही भगाते हैं अपन। नहीं बहुत हैवी साउंड आ रहा है, बहुत सही हो गई। चले तो गाइस दोनों भाइयों ने बहुत अच्छा काम करा है, कोऑपरेटिव स्टाफ है। एक बार भाई इसमें भी बता देना। आसिफ खान भाई, आपका नाम? सलमान भाई। और बाकी ये सुजुकी शोरूम है, चेतक ब्रिज वाला है ना, कभी भी आए भाई लोगों से काम कराएं, बहुत अच्छा व्यवहार है, बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट करते हैं। बहुत अच्छे तरीके से पूरा काम कर दिया भाई। तो आना तो एक बार जो मेरे चैनल से है भाई को थैंक यू बोल के जाना। और हमारा इशू पूरा का पूरा सॉल्व हो चुका है। ठीक है भाई, मैं आता हूँ फिर सर्विस के टाइम आपसे मिलता हूँ। ठीक है, थैंक यू सो मच वंस अगेन। हम लोगों ने जैसा सोचा था उसका पूरा अपोजिट था। थैंक यू सो मच। अपना सर्च कर दूँ इंस्टाग्राम ID रुद्राक्ष सुनिए आप डालिए, टॉप पे आ जाएगा, मैं सर्च कर देता हूँ। वीडियो वाली बना के सेंड करना। अरे बिल्कुल आपको मैं पर्सनली भेज दूंगा। आएंगे भाई, हमारे थ्रू आएंगे बंदे आएंगे आपके पास और थैंक यू भी बोलेंगे। ये भाई फॉलो कर लो, आप मुझे हाई लिख देना। क्या नाम है भाई आपका? मेरा मेक करके आएगा आसिफ खान। ठीक है भाई आसिफ, ठीक है आसिफ भाई, मैं आपको मैसेज करूँगा और वीडियो भेजूँगा, ये डालूंगा तो ठीक है जी, फिर मैं डालता हूँ। ओके हाँ ठीक है ब्रो, मैं रिप्लाई बिल्कुल बाय। चलो भाई, तो गाइस अब हम लोग भी निकल चुके हैं घर की तरफ, बिकॉज यार अब गोप्रो में बैटरी भी नहीं है। बाकी काफ़ी सही लगा और गाड़ी की जो प्रॉब्लम थी गाइस वो भी पूरी की पूरी सॉल्व हो चुकी है। धूप काफ़ी ज़्यादा हो गई है और गाड़ी का काम कराते कराते गाइस 3 बजने वाले हैं। काफ़ी कोऑपरेटिव स्टाफ है, कभी भी जाना आपको अच्छा ही लगेगा। और जितना भी स्टाफ के मेंबर थे सबसे गाइस एक पॉजिटिव वाइब आ रही थी। कोई मुझे इस टाइप से कोई ऐसा कोई खड़ूस टाइप का नेचर नहीं था किसी का, सभी बहुत अच्छे थे। लास्ट में जो 2 भाइयों ने हमारी गाड़ी सुधारी गाइस वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे, नेचर उनका बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। हमारे थ्रू जाओगे बताओगे तो और भी ऐसा ही रहेगा, वो भी सोचेंगे कि हाँ आए थे कोई शूट करने, उनके थ्रू आए हैं कुछ बंदे। तो गाइस अब मैं इसी वीडियो को एंड करता हूँ। तो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी देखो गाइस अभी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, यानी आप लोगों के पास भी एक्सेस 125 है और ये माइनर सा इशू आ रहा है तो उसको सॉल्व करवा लीजिए। बिकॉज कब तक आपका इंजन अंडर वारंटी है, कल को जाके पूरा का पूरा टैपेट पूरा सेट आता है वो चेंज करना पड़े तो आपके ऊपर वो पूरा का पूरा लोड आए। इससे पहले ये लोड गाइस आप कंपनी के ऊपर डाल दो, बिकॉज आपने अभी नई गाड़ी ली है तो आपको उसमें 1 रुपये लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो गाइस अब मैं ब्लॉग को एंड करता हूँ। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाय। और गाइस आज लिटरली गाइस पुराना वाला फील आया जब गाइस मैं आज से 1.5 साल पहले अपनी एक्सेस बेबो से ब्लॉग करता था और काफ़ी जल्दी बेबो पे ब्लॉग आने वाला है, तो इंतज़ार रहेगा, हो सकता है इसके बाद वाला ब्लॉग आए अपनी बेबो पे। तो गाइस टाटा।